आज फ्रेंड्स आम प्रस्तुत करवा सोयाबीन रे एक बहुत यूनिक टेस्टी रेसिपीटे। नमस्कार, जय जगन्नाथ फ्रेंड। तो चलतु लेट नक रेसिपी प्रस्तुत करवा। प्रथम आम देखूँ ये सोया बड़ी को पूरा भिजे देकी मिक्सर ग्राइंडिंग करदे। पुणी से अल्प टे आलू, अल्प टे पनीर, हलदी गुंड, लंका गुंड, अदा रसुण पेस्ट, कस्तूरी मेथी, पुणी अल्प टे अटा एड कर गोटे देखूँ ये भाव में मिक्स करदे। मिक्स कर गोटे सिलिंडर साइज गोलाकार बनवा चाहते बन पड़े, कि सिलिंडर साइज मुझे सेप देती। गोटे करी अल्प टे तेल ना ये भाव में सेम प्रोसेस सब छाणी आम बाहर करदे। पुणी से करी 2 चामच दबा बेसन, अल्प टे गोटा मसला, अल्प टे सुखिला लंका एड करवा, पियाज कंचा लंका पेस्ट एड करवा, अदा रसुण पेस्ट एड करवा, टमाटो काजूर पेस्ट एड करवा, हलदी गुंड, लंका गुंड, गरम मसला पाउडर, स्वाद अनुसार दबा लुण, अल्प टे से आम एड करवा काजू पेस्ट, भल से मिक्स करदे। तो देखो ग्रेवी आम फटाफट प्रस्तुत हो सारा। तो चलते से कटलेट को एड करवा। फाइनाली प्रस्तुत हो सारा। तो आप निश्चय ट्राए